हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ज्ञान एकेडमी। दिस इज सुजित सर। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मैथमेटिक्स की क्लासेस। ये आज के बाद आपको कहीं भी कोई कोचिंग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही आपको कहीं कोचिंग में पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो इसे शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी प्लेलिस्ट वीडियो आपके पास पहुँचे सबसे पहले। हाय दोस्तों, मैं नल तथा हौज कराने जा रहा हूँ RS अग्रवाल से, और वो भी टाइप वाइज। ये देखिए समस्या क्या रहती है, समस्या सभी स्टूडेंट्स की यही रहती है कि क्वेश्चंस RS अग्रवाल के तो ठीक है लेकिन टाइप वाइज नहीं है। कोई क्वेश्चन कहीं पड़ा हुआ है, कोई क्वेश्चन कहीं पड़ा हुआ है, और वो भी एक्स वाला मेथड है। आज मैं आपको समझाने जा रहा हूँ बहुत ही एक कॉन्सेप्ट और इजी ट्रिक से समझाऊंगा। ये पाइप एंड सिस्टम। ये देखिए टाइप फर्स्ट से देखिए किस टाइप के क्वेश्चन लिए, किस टाइप के नहीं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है टाइप फर्स्ट से, टाइप फर्स्ट है हमारा, और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है दो नल ए तथा बी किसी हौज को 10 घंटे तथा 15 घंटे में भर सकते हैं। ये देखिए आपको करना क्या है, दो नल के बारे में बात हो रही है। ये ए है और ये बी है। ये 10 घंटे में भर सकता है 10 आवर्स में, और दूसरा जो है 15 घंटे में भर सकता है। ये 15 घंटे में भर सकता है। क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो हौज को भरने में कितना समय लगेगा। अब ये देखिए बात हौज की हो रही है, हौज यानी सिस्टम, ठीक है। एक हौज, ठीक है, जैसे इस तरीके से यहाँ पे हौज है ये वाली। ये देखिए अब हौज में क्या होगा, हौज में कितना लीटर पानी आ जाएगा ये हमें नहीं पता। एक हमारे पास हौज मान लीजिए या टंकी मान लीजिए, एक हमारे पास एक टंकी है, इसमें कितना लीटर इस क्षमता पता पड़ जाए तो हम कर सकते हैं सवाल को आसानी से। ये देखिए इसकी क्षमता निकालने के लिए हम इसका एलसीएम लेते हैं, 10 और 15 का एलसीएम निकालना हमें, तो पता पड़ जाएगा इतने लीटर पानी आ जाएगा इसमें। लीटर मान लो या यूनिट मान लो, इससे हम हमेशा यूनिट ही मानते हैं एक तरीके से। ये देखिए कितने लीटर पानी आएगा, 10 और 15 का एलसीएम लेना है। 10 और 15 का एलसीएम 30 होता है। देखो शॉर्ट ट्रिक से कैसे ले सकते हो 10 और 15 का एलसीएम। 10 और 15 का, 15 बड़ी संख्या कौन है, 15। 15 का पारा आपको तब तक पढ़ना है जब तक ये छोटा वाला नंबर 10 उसे काट ना दे। 15 कम 15 10, 15 को नहीं काट पाता है, इसलिए 15 का पारा आगे पढ़ो। 15 दूनी 30, यानी 10 के पारे में 30 आ जाता है। तो पता पड़ गया 30 इसका एलसीएम है। 30 लीटर की क्षमता है हौज की, जो है आपका जो सिस्टर्न है उसकी क्षमता 30 लीटर की है। ये कहता है कि मैं 10 घंटे भर दूंगा 30 लीटर, तो एक घंटे में कितना भरेगा, एक घंटे की क्षमता 10 का भाग लगा दो यानी 3 लीटर भरेगा इसमें, ठीक है। यदि ए को एक घंटे में भरेगा तो 3 लीटर भरेगा, तो 10 घंटे पूरी हौज भर देगा यानी 30 लीटर भर देगा। और वहीं बी कहता है मैं 15 घंटे भर दूंगा ये 30 लीटर को, तो एक घंटे में कितने लीटर भरेगा, 15 का बस इसमें भाग लगा दो, 15 दूनी 30, 2 लीटर भरेगा। ये कह रहा है कि मैं अकेला चलाऊंगा तो एक घंटे में 3 लीटर भरता हूँ तो 10 घंटे में पूरी भर दूंगा। बी कहता है कि मैं एक घंटे में 2 लीटर भरता हूँ, 15 घंटे में पूरे 30 लीटर भर दूंगा। यदि क्वेश्चन में कहा गया यदि दोनों को एक साथ चला दिया जाए, दोनों को एक साथ चला दिया जाए तो आपके एक घंटे में 3 लीटर और 2 लीटर 5 लीटर पानी आ रहा है। एक घंटे में 5 लीटर पानी आ रहा है, एक घंटे में। एक घंटे की बात करें तो हम, जिसमें ए और बी एक साथ चला दिए गए हैं, एक घंटे में 5 लीटर पानी आ रहा है, और ये दोनों नल एक घंटे 5 लीटर पानी भर रहे हैं, तो 30 लीटर, और हौज में कितना पानी आना है, 30 लीटर आना है। तो 30 लीटर को भरने में कितना टाइम लग जाएगा, कुछ नहीं, बस आपकी ये क्षमता आई है, एफिशिएंसी आई है, यानी एक ये 5 का डिवाइड करना है बस आपको यहाँ पे, और कुछ नहीं करना है। 5 से काटोगे तो 6 बार आ जाएगा, 6 घंटे, ये आपका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन है दो नल एक टंकी को क्रमशः 2 घंटे और 3 घंटे भर सकते हैं। दोनों नल एक खाली टंकी को कितनी देर में भर देंगे। सेम क्वेश्चन है, टाइप सेकंड से इसी टाइप से। ये देखिए ये ए कह रहा है मैं 2 घंटे भर दूंगा और बी कह रहा है मैं 3 घंटे में भर दूंगा। दोनों को एक साथ खोला जाए तो कितने घंटे में टंकी भर जाएगी। टंकी की क्षमता निकालने के लिए हम एलसीएम लेते हैं, 2 और 3 का एलसीएम आएगा 6, 2 और 3 का एलसीएम 6 लिया आएगा। 6 एक ऐसा नंबर है 2 भी उसे कैंसिल कर देता है और 3 भी उसे कैंसिल कर देता है। 2 इसे कैंसिल करता है 3 बार और 3 इसे कैंसिल करता है 2 बार। तो यहाँ पे दोनों को एक साथ खोलोगे तो 3 और 2 कितने हो जाएंगे, 5। एक घंटे में 5 लीटर जाएगा टंकी में, उस 6 लीटर भरना, बस 5 का डिवाइड कर दो बस यहाँ पे, 5 का भाग करोगे 5 एकम 5, एक बार बचा, कितना बचा 1, और किससे भाग दिया था 5 से, कुछ नहीं किया मैंने, 5 का भाग दिया 5 एकम 5, जितना बचता है उस रिमाइंडर को ऊपर रखते हैं, और जिससे डिवाइड किया था 5 से डिवाइड किया था तो बट्टे में 5 रख देते हैं। इतने घंटे लग जाएंगे, आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3।
दो नल ए तथा बी किसी टंकी को क्रमशः 12 घंटे तथा 15 घंटे भर सकती है। यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो कितने समय लगेगा टंकी को भरने में। ये देखिए बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, ऐसे ही ए है और ये बी है। ये कह रहा है कि 12 घंटे और ये कह रहा है 15 घंटे में, ये 15 घंटे में भर सकते हैं। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना, एलसीएम लेना है इनका। 12 और 15 का एलसीएम आता है 60, क्योंकि 60 एक ऐसा नंबर है जो 12 भी काट देता है और 15 भी काट देता है। 12 पंजे 60 5 बार काटता है और 15 चौक 60, यानी ये 4 बार काटता है। इन दोनों को जोड़ना है, इन दोनों को जोड़ दोगे 5 और 4 9, एक घंटे में 9 लीटर भर रहे हैं तो 60 लीटर भरने में कितना टाइम लगेगा, 9 से डिवाइड करना बस आपको। ये देखिए यहाँ पे कैंसिल कर सकते हो, 3 से काटोगे 3 बार और 3 से काटोगे 20 बार, 3 से काटोगे 3 से 18, कितने बचे 2/3, इतने घंटे लगेंगे। ये आपका राइट आंसर है। ये आपका टाइप नंबर 3 कंप्लीट हुआ। अब बढ़ते हैं टाइप नंबर 2 पे। आपका टाइप नंबर सेकंड से देखिए किस टाइप से क्वेश्चन बनेंगे। दो नल ए और बी किसी हौज को 3 घंटे तथा 4 घंटे में भर सकते हैं। एक निकासी नल सी से 2 घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। तो ये देखिए सेकंड टाइप से हमारा पहला क्वेश्चन है, ए बी और सी आ गए, 3 नल आ गए यहाँ पे, ए बी और ये सी निकासी नल है, इसलिए मैं यहाँ पे माइनस लिख रहा हूँ मैं। ठीक है, ए भर रहा 3 घंटे में और ये 4 घंटे में, 4 आवर्स में, और जो निकासी नल है सी इसे 2 घंटे में खाली कर सकता है। ठीक है, तो माइनस के 2 घंटे, माइनस रिप्रेजेंट करता खाली को। ठीक है, इनका एलसीएम लूंगा मैं, 4 3 और 2, 4 3 और 2 का एलसीएम आ जाएगा 12। हमें पता पड़ेगा 12 लीटर की क्षमता की, ठीक है, टंकी है। 3 का भाग दूंगा तो 3 12 को काटेगा 4 बार, और 4 का भाग दूंगा 12 में तो 4 काटेगा इसे 3 बार, और 2 का भाग दूंगा इसमें तो 2 काटेगा माना 6 बार। अब ये देखिए टंकी में 12 लीटर आ सकता है पानी। ठीक है, ए कह रहा है मैं 4 लीटर भर दूंगा, बी कह रहा है मैं 3 लीटर भर दूंगा। दोनों को एक साथ खोल दिया गया तो 4 और 3 7 हो गए, 7 लीटर आ गया। वहां सी के खोलने के कारण 6 लीटर पानी और चला गया। इन दोनों ने कितना भरा 7, और इसी के खोलने के कारण एक 6 लीटर और चला गया। तो टंकी में कितना बचा, 7 में से 4 और 3 कितने हो गए 7, और 7 में से 6 घटाओगे तो 1 लीटर आ रहा है 1 घंटे में पानी। 1 घंटे में पानी 1 लीटर आ रहा है 1 घंटे में, किसके कारण, ए प्लस बी और माइनस सी के कारण, क्योंकि सी खाली कर रहा है। 1 घंटे में 1 लीटर आ रहा है तो 12 लीटर को भरने में कितना टाइम लगेगा, इसकी क्षमता को 1 से भाग कर दोगे यानी 12 घंटे। आपका राइट आंसर आ जाएगा, ये आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। दो नल ए बी एक टंकी को क्रमशः 10 मिनट और 20 मिनट में भर सकते हैं। टंकी के तल में रिसाव के कारण भरी हुई टंकी 40 मिनट में खाली हो जाती है। खाली टंकी को रिसाव भरने में कितना समय लगेगा, खाली टंकी को रिसाव सहित भरने में कितना समय लगेगा। ये देखिए सेम टू सेम क्वेश्चन है ये वाला भी। ए बी और सी आ गए यहाँ पे। ए कह रहा है कि ए बी और ये सी निकासी नल है। ठीक है, ये 10 मिनट ले रहा है, ये मिनट में वैल्यू दे रखी है, और ये 20 मिनट है, और निकासी नल इसे 40 मिनट में खाली कर सकता है, 40 मिनट में। यदि तीनों को एक साथ खोल दिया जाए यानी हिसाब सहित तो टंकी कितनी देर में भर जाएगी, कितना समय लगेगा भरने में। एलसीएम ले लीजिए, 10 20 और 40 का एलसीएम 40 ही आएगा, क्योंकि 40 एक ऐसा नंबर है 10 भी कैंसिल कर देता है, 20 भी कैंसिल कर देता है और 40 भी कैंसिल कर देता है। 10 इसे कैंसिल करता है 4 बार, 20 इसे कैंसिल करता है 2 बार, और 40 इसे कैंसिल करता है 1 बार यानी -1। तो ये देखिए टंकी में कितना पानी जाएगा, कितना लीटर जाएगा, 4 और 2 6, 6 में से 1 घटा दोगे क्योंकि ये खाली कर रहा है, 6 में से घटा दोगे तो 5 लीटर आ रहा है। 1 घंटे 5 लीटर आ रहा है तो 40 लीटर भरने के लिए कितना टाइम लगेगा, 5 का इससे भाग दोगे तो 5 8 40, ठीक है 8 मिनट लग जाएंगे। ये आपका राइट आंसर होगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। एक नल खाली टंकी को 6 घंटे में भर देता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण इसे भरने में 2 घंटे अधिक लगते हैं। बड़ी टंकी को खाली करने में ये छेद कितना समय लेगा। तो ये देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 3 है टाइप नंबर 2 से। ये देखिए सबसे पहले एक नल को मान लेते हैं ए, खाली टंकी को 8 घंटे भर सकता है, ये 8 घंटे भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण इसे भरने में 2 घंटे अधिक लग जाते हैं। यानी ए तो चल रहा ही है, इसके साथ एक छेद यानी एक लीकेज है यानी बी माइनस, ये खाली कर रहा है, 2 घंटे अधिक लग जाते हैं। 8 घंटे लग रहे थे अकेले को, यदि लीकेज के कारण 2 घंटे और 8 में 2 जोड़ दोगे तो यानी 10 घंटे लग रहे हैं इन दोनों के कारण। ठीक है, अब करना क्या है, तो ये लीकेज खाली टंकी को कितनी देर में खाली कर देगा, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो आपको करना क्या है,
10 और 8 का एलसीएम लेना है। 10 और 8 का एलसीएम होता है 40 लीटर की टंकी है। अब ये देखिए 8 से डिवाइड करेगा, 8 पंजे 40, 5 बार करेगा और 10 से करेगा 4 बार। अभी देखिए अब यहाँ पे करना क्या है आपको, a माइनस बी की वैल्यू 4 आई है और a की वैल्यू कितनी है, ये 5। बस यहाँ पे a की जगह 5 रख दोगे आप। देखो a की जगह 5 रख दोगे, 5 रख दिया। अब ये देखियो 5 उधर किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। अब 4 में से 5 माइनस करोगे तो कितना बचेगा, 1। ठीक है, तो यहाँ पे या हम सीधे सीधे ये भी कह सकते हैं, बताइए यदि a की वैल्यू 5 है तो b की जगह क्या रखा जाए कि a में से b घट रहा है जिससे कि 4 वैल्यू आ रही है, यानी 5 में से कितना घटाएं कि 4 बचे। 5 में से आपको कितना घटाना पड़े, 5 में से कितना घटाना पड़े कि 4 बचे। तो क्लियर है, 5 में से जब आप 1 घटाओगे तभी तो 4 बचेंगे। तो इसकी वैल्यू आ गई 1, ये माइनस लग रहा था माइनस। 5 में से 1 घटाना पड़ेगा तभी तो 4 बचेंगे। a की वैल्यू 5 क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि a की वैल्यू 5 में यहाँ ऑलरेडी ऊपर निकाल चुका हूँ। अब हमें b की क्षमता पता पड़ गई, b की क्षमता है 1। ठीक है, और a की तो ऊपर 5 निकाल चुका था, बस यहाँ पे रखने के लिए b की वैल्यू निकालने के लिए वैसे ऐसे मैंने किया है। आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो, 4 बराबर के a माइनस बी दे रखा है और 4 बराबर के a की वैल्यू कितनी है, a की वैल्यू है 5 माइनस के b। 5 प्लस का उधर किसका हो जाएगा, माइनस का। 4 में से 5 घटाओगे तब भी माइनस का 1 आएगा, माइनस के b। यानी जो b खाली कर रहा है, 1 बूंद खाली, 1 लीटर 1 घंटे में खाली कर रहा है। तो 40 लीटर को खाली करने में कितना टाइम लगा लेगा b, यानी ये इसकी क्षमता कितनी है, 1 का डिवाइड कर दो बस यहाँ पे। 1 का जैसे आप डिवाइड करोगे तो 40 घंटे आ जाएगा, ये आपका राइट आंसर है। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 7 है, एक पाइप खाली टंकी को 3 घंटे में भर सकता है। 2 निकासी पाइप बड़ी टंकी को क्रमशः 6 घंटे और 10 घंटे में खाली कर सकते हैं। यदि खाली टंकी में तीनों पाइप इकट्ठे खोल दिए हैं तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर 4 है आपका। एक पाइप खाली टंकी को 3 घंटे में भर सकता है। ये मान लीजिए ये 3 घंटे ले रहा है टंकी को भरने में, और 2 निकासी पाइप हैं, ये 6 घंटे और 10 घंटे भर सकते हैं। इन्हें बी मान लीजिए, माइनस बी और माइनस सी, क्योंकि निकासी पाइप हैं। ये ले रहे हैं 6 घंटे और ये ले रहा है 10 घंटे। अब ये कह रहे हैं, क्वेश्चन में कहा गया है यदि खाली टंकी में तीनों पाइप इकट्ठे खोल दिए जाएं तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा। तीनों पाइप खोल दिए जाएं तो सबसे पहले टंकी की क्षमता निकालनी है आपको। टंकी की क्षमता कितनी है, इन सभी का एलसीएम लेना है। ये देखिए 10 दूनी 20, 10 तिया 30। 30 एक ऐसा नंबर है, ये सभी उसे कैंसिल कर देते हैं। 30 लीटर की क्षमता है। एलसीएम आ गया 3, 6 और 10 का 30 आ गया। 3 से कितनी बार काटेगा, 10, 30 को 10 बार, और ये 6 से कितनी बार काटेगा, 6 पंजे 30, 5 बार। माइनस लिख लेना क्योंकि ये खाली कर रहा है, ये भी खाली करने वाला है। और 10 कितनी बार काटेगा, 3 बार, माइनस 3 बार। ये देखिए -5 और -3 होते हैं 8। ये 8 लीटर खाली करेंगे और ये 10, 1 घंटे में 10 लीटर भरेगा। 1 घंटे में 10 लीटर पानी जा रहा है और 1 घंटे में 5, 3, 8 लीटर खाली हो रहा है। तो बचा कितना, 10 में से 8 घटा दोगे तो बचेंगे 2 लीटर बस जा रहा है 1 घंटे में। ठीक है, 2 घंटे मतलब 2 लीटर जा रहा है 1 घंटे में, तो 30 लीटर को जाने में कितना टाइम लगेगा, बस 2 का डिवाइड करना है बस आपको, तो आपके आ जाएंगे 15 घंटे। ये आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक पाइप पानी की टंकी को 5 घंटे में भर सकता है। टंकी के तली में छेद होने के कारण इसे 30 मिनट का अधिक समय लगता है। छेद अकेला पूरी टंकी को कितनी देर में खाली कर देगा। तो क्वेश्चन नंबर 5 है ये देखिए सेम है, बस खाली एक पाइप पानी की टंकी को 5 घंटे में भर सकता है, यानी ए है, ये 5 घंटे ले लेता है, 5 घंटे 5 आवर्स। टंकी की तली में छेद होने के कारण इसे 30 मिनट ज्यादा लग जाते हैं। ए के साथ बी और आगे ये क्या कर रहा है, पानी को निकाल रहा है। ठीक है, और आधा घंटा ज्यादा ले लेता है, यानी 5 घंटे तो लग रहे थे इसे, आधा घंटा ज्यादा। आधा घंटा कितना हो जाएगा, 5 और आधा कितना होता है, 5.5, यानी 5 और आधा होता है, 5 में आधा जोड़ोगे तो 5.5 होते हैं। 5 से 1/2। ठीक है, और इसे और सोल्व करोगे तो 5 दूनी 10 और 1 11, 11/2 आ जाएंगे, यानी 11/2 घंटे लग जाएंगे इसे। ठीक है, अब छेद अकेला भरी हुई टंकी को कितनी देर में खाली कर देगा। क्वेश्चन में ये पूछा गया बी अकेला कितनी देर में खाली कर देगा। आपको जब हमेशा एलसीएम लेना होगा तो ऊपर वाले नंबर का लेना पड़ेगा, अपॉन का एलसीएम नहीं लेना पड़ेगा। 11 और 5 का एलसीएम आएगा 55, क्योंकि 11 पंजे 55 होते हैं। 55 लीटर की क्षमता है। ठीक है, 5 इसे काटता है 11 बार, और ये देखिए 11 से कितनी, और ये देखिए अब क्या करना है, भाग करना है इसका। मैंने 5 का भाग 55 में दे दिया,
तो 11×5 = 55। अब 55 में मुझे किसका भाग देना है, इसका 11/2 का करना है। यहाँ पे एलसीएम तो ऊपर वाली संख्या का लेते हैं, जब भाग करते हैं डिवाइड करते हैं तो पूरे नंबर का करते हैं 11/2 का, 11/2 का। बस इतना सा कॉन्सेप्ट याद रख लेना। 11 इसे काटेगा 5 बार और 5 ये 2 ऊपर मल्टीप्लाई करेगा तो 5 दूनी 10 हो जाएंगे। यानी 11/2 ने 55 में भाग दिया तो कितना आया, 5 दूनी 10, 10 क्षमता आ गई। अब ये देखिए ए की वैल्यू क्लियर है, ए की वैल्यू कितनी है, 11 है, ऊपर 11 है, यहाँ पे मैं 11 रख दूंगा। 11 में से मैं कितना घटाऊं जिससे कि 10 बचे। ये देखिए मुझे ए माइनस बी की वैल्यू 10 लेकर आनी है, 11 की ए की वैल्यू 11 है, 11 में से मैं कितना घटाऊं कि 10 बचे, तो यानी बी की जगह कितना रख दूं, 10 बचे। यानी बी की जगह मुझे 1 रखना पड़ेगा। 11 में से आप 1 घटाओगे जब भी तो 10 बचेंगे। तो 11 में से मैंने 1 घटा दिया तो कितना बचा, 10 बचा। ए की क्षमता पता पड़ गई, 1 घंटे में 1 लीटर खाली कर रहा है और टंकी में 55 लीटर की है, तो 55 लीटर को खाली करने में कितना टाइम ले लेगा, इसकी क्षमता का डिवाइड इसमें करना है, यानी 55 घंटे ले लेगा। ये आपका राइट आंसर है। ठीक है, ये आपका सेकंड टाइप हो गया। बढ़ते हैं थर्ड टाइप की तरफ। आपका थर्ड टाइप से क्वेश्चन है, थर्ड टाइप से पहला क्वेश्चन, किसी टंकी का 3/5 भाग 10 मिनट में भर जाता है। ये देखिए यहाँ पे 3/5 भाग की बात हो रही है। 3/5 भाग बराबर के 10 मिनट। शेष भाग को भरने के लिए कितना समय लगेगा। इस क्वेश्चन में पूछा गया 3/5 भाग तो 10 मिनट में भर गया और शेष भाग को भरने में कितना टाइम लगेगा, शेष भाग को। तो ये देखिए 3/5 भाग की वैल्यू 10 मिनट है। अब ये देखिए शेष भाग कितना बचा है, यहाँ पे मैं लिख ले रहा हूँ शेष भाग। ये देखिए पूरी टंकी का भाग होता है 1, यानी फुल होता है, फुल यानी पूरा, यानी एक पूरे को क्या बोलते हैं, 1 बोलते हैं। 1 में से आपने कितना भर दिया, 3/5 भाग भर दिया। 3/5 भाग भर दिया तो बचा कितना, 5 एकम 5, 5 में से 3 घटाओगे तो 2 और बट्टे में 5 ही रहेगा, क्योंकि इसके नीचे 1 मानते हैं, एलसीएम 5 ही रहता है। 5 एकम 5 और 5 में से 3 घटाओगे तो 2, तो 2/5 भाग बचा। ठीक है, तो इसे भरने में कितना टाइम लगेगा। 3/5 भाग की वैल्यू कितनी है, 10। उसे 3/5 भाग की वैल्यू नहीं चाहिए, उसे 2/5 भाग की वैल्यू चाहिए। तो ये देखिए कैसे निकालोगे 2/5 भाग की। ये देखिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट बेस पे आराम से कर सकते हो, यदि वो कॉन्सेप्ट बेस समझ में आ जाए आपके। तो यदि ये मैं आपसे कहता हूँ 10 पेन 50 रुपए के हैं, मैंने कहा 10 पेन 50 रुपए के हैं और मैं जानना चाहता हूँ 3 पेन कितने के पड़ेंगे। यही इसका कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट से मैं इस क्वेश्चन को निकालना चाहता हूँ इजी तरीके से, बहुत ही आसानी से निकाल दोगे। बस समझाने में टाइम ले रहा हूँ और इससे ज्यादा टाइम नहीं होगा। ये देखिए यहाँ पे 10 पेन की वैल्यू दे रखी है 50 रुपए, 10 पेन की वैल्यू दे रखी है, लेकिन आपको जरूरत कितने की, 3 पेन की। याद रख लेना, आपको जरूरत 3 पेन की है। तो ये देखिए आपको करना क्या है, 10 पेन को मैं 3 पेन कैसे बनाऊं, पहले आपको करना क्या है, 10 पेन है तो 10 में 10 का डिवाइड कर दो। 10 का डिवाइड कर दिया तो कितना बन गया, 1। जैसे 1 बन जाए, कितने की जरूरत है, जरूरत का गुणा कर दो। जरूरत कितने की, 3 का, तो 3 का गुणा कर दो, तो 3 एकम 3, तो 3 पेन बन गए। अब मैं तो ये कहती है इधर 10 का डिवाइड किया था तो इधर भी 10 का डिवाइड कर दो, इधर 3 का मल्टीप्लाई किया तो इधर भी 3 का मल्टीप्लाई कर दो। 10 से ये कटेगा 0 और 5 की 15, यानी 15 रुपए के 3 पेन पड़ेंगे। 10 पेन 50 रुपए के हैं तो सीधी सीधी बात है, एक पेन कितने का पड़ा, 5 का। ठीक है, 5 का पड़ा तो 3 पेन कितने हो गए, 15 के। कॉन्सेप्ट ये देखिए इजी था, वैसे आसानी से निकाल सकते थे। मैं एक समझाने के तरीके से, इस वाले कॉन्सेप्ट को समझाने के तरीके से कराना चाहता हूँ। ये देखिए आपको करना क्या है, 3/5 है, 3/5 भाग की वैल्यू 10 मिनट है। मुझे 3/5 भाग नहीं चाहिए, 2/5 भाग से इस भाग कितना बचा, 2/5 भाग, मुझे इसकी वैल्यू चाहिए। तो आप क्या करोगे, 3/5 में 3/5 का भाग कर दो, 3/5 में 3/5 का भाग कर दो। जैसा कि मैंने कहा था यहाँ पे 10 पेन की वैल्यू 50 रुपए, तो 10 में 10 का डिवाइड कर दो। और जरूरत कितने की थी, 3 पेन की। यहाँ पे जरूरत कितनी बाकी है, 2/5 की, जरूरत का गुणा कर दो, 2/5। देखिए 3/5 से 3/5 कैंसिल हो जाएगा, 2/5 बचा, 2/5 भाग की जरूरत है। ये देखिए जो इधर किया वही इधर कर दो, लेफ्ट में किया वही राइट में कर दो। क्या क्या लेफ्ट में किया था, 3/5 का भाग किया था, 3/5 का भाग किया था मैंने, 3/5 का। और गुणा कितने का किया था, 2/5 का, तो गुणा 2/5 का कर दो। ये देखिए अब करना क्या है आपको, ये देखिए 5 से इसे कैंसिल कर दो, 5 दूनी 10। ठीक है, अब ये वाला 5 कहाँ जाएगा, ऊपर मल्टीप्लाई करने जाएगा। ठीक है, 5 दूनी 10, दूनी कितने हो जाएंगे, 20, और बट्टे में कितना चल रहा, 3। जैसे ही आप 3 का मल्टीप्लाई कर डिवाइड करोगे इसमें, ठीक है, 3 का डिवाइड करोगे, 3 से 18,
2 बार 3 6 6 बार कटा, कितना बचा 2/3, इतना मिनट आ जाएगी आपकी, ठीक है। और इसे सेकंड में चेंज करना चाहते हो, ये 6 मिनट तो सीधी सीधी क्लियर दिखाई दे रही है आपको। इसे सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं, मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई कर दो, 3 से ऐसे काटोगे, 3 दूनी 6, 20 बार 20 दूनी 40, यानी 6 मिनट और 40 सेकंड, ये आपका राइट आंसर होगा। आप बहुत आसानी से कर सकते हो, बहुत आसानी से। ये समझाने में बस मैंने टाइम लिया था, इस वाले इसका कॉन्सेप्ट बस इसी तरीके से आता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन है, किसी टंकी का 11/15 भाग 33 मिनट में भर जाता है, शेष भाग को भरने के लिए कितना समय लगेगा। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है 11/15 भाग, 11/15 भाग बराबर के 33 मिनट, शेष भाग। तो ये देखिए शेष भाग की बात कर रहा है, तो शेष भाग कितना बचा, शेष भाग बचा 1 में से ये पूरा घटा दोगे, 11/15, 11/15 घटा दोगे, 15 कम 15, और 15 में से 11 घटाओगे तो 1 में से घटा रहे हो, इसका मतलब ये इन दोनों का डिफरेंस ले लिया करो। 11 और 15 का अंतर कितना ही का है, 4 का, और बट्टे में जो रहेगा, जो बट्टे में था 15, घटाने का सीधा सीधा फॉर्मूला ये है। एक में से कोई संख्या घटानी हो, फ्रैक्शन घटानी हो, तो आपको क्या करना है, इन दोनों का अंतर ले लो। 11 और 15 का अंतर कितना है, 4, और बट्टे में वही रहेगा। इस 4/15 भाग की वैल्यू चाहिए उसे, 4/15 भाग की। आपको कुछ नहीं करना है, 11/15 रखना है, इसका इसी में डिवाइड कर दोगे तो कितना कटेगा, एक बार, और गुणा कितने का करना है, जरूरत कितने की, 4/15 भाग की जरूरत है उसे, तो बस 4/15 भाग का गुणा कर दो 4/15 का। जो यहाँ पे किया है वही यहाँ पे कर दो। आपने क्या किया था, 11/15 लिखा था, 11/15, और गुणा किया था 4/15 का, 4/15 का। ये देखिए 15 ऊपर जाएगा तो इससे पहले यहीं से काट दो, ठीक है। 11 से इसे काटोगे 3 बार, 11 33 और 4 3 12, ये 12 मिनट लगेंगे शेष भाग को बनने में। ये आपका राइट आंसर है। आपका टाइप नंबर 4 से क्वेश्चन है, एक पाइप किसी पानी की टंकी को एक अन्य पाइप की तुलना में 3 गुना तेजी से भर सकता है। एक पाइप किसी पानी की टंकी को एक अन्य पाइप की तुलना में, ये देखिए 2 पाइप है आपके, ठीक है, एक ए है और एक बी है। तो ये कह रहा है कि 3 गुना गति से भर सकता है। यदि एक जो है 1 गुना गति से भर रहा है तो दूसरा भरेगा 3 गुना गति से। याद रख लेना, 3 गुना गति की बात कर रहा है। यदि एक पे 1 दे दी जाए तो हमेशा तिगुनी गति की बात करें या चौगुनी गति की बात करें तो हमेशा 1 पे ही लेते हैं। ये पहाड़ किस पे तोड़ते हैं, ये टेंशन का पहाड़ 1 पे तोड़ा जाता है हमेशा, ठीक है। तो एक ये कह रहा है कि ये 3 गुनी गति से कार्य करता है, ठीक है। एक पाइप किसी पानी की टंकी को एक अन्य पाइप की तुलना में 3 गुना गति से भर सकता है यदि दोनों पाइप मिलकर खाली टंकी को 36 मिनट में भरें। यहाँ पे 36 मिनट वैल्यू दे रखी है। मैंने ऐसा क्यों किया, दोनों मिलकर 36 मिनट में भर रहे हैं। यहाँ पे दोनों मिलकर 3 और 1 4 लीटर भरेंगे। 1 घंटे में 4 लीटर 1 मिनट में 4 लीटर भरेंगे तो 36 मिनट में पूरी टंकी भर जाएगी। ये देखिए आपको क्या करना है, इनकी क्षमता का गुणा 36 से करना है। 4 का गुणा 36 से करोगे, 4 6 24, हासिल लगी 2 कैरी 2, और 4 3 12 2 14, 144 लीटर की क्षमता है टंकी की। अब ये कह रहा है क्वेश्चन में, तो धीमी गति वाला पाइप खाली टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। धीमी गति वाला कौन है, ए है, क्योंकि ये 1 लीटर भर रहा है और ये 3 लीटर भर रहा है, ठीक है। तो ए इसे कितने भरने में टाइम लेगा, यदि ये अकेले से भरवाया जाए 1 घंटे में 1 लीटर, 1 मिनट में 1 लीटर, तो 144 लीटर भरने में बस 1 का डिवाइड करना है, यानी 144 मिनट ले लेगा। ये आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन भी सेम है, क्वेश्चन इसी टाइप से है। आपका अगला क्वेश्चन है, एक पाइप दूसरी गति की पाइप से तिगुनी गति यदि दोनों पाइप मिलकर 36 मिनट में, यही था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ए बी सी एक खाली टंकी को 5 घंटे में भर देते हैं। ए बी सी एक खाली टंकी को 5 घंटे में भर देते हैं यदि सी की गति बी से दुगनी हो तथा बी की गति ए से दुगनी हो तो ए अकेला इसे भरने में कितना टाइम लगेगा। ये देखिए, ये तो पहला क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर सेकंड इसी टाइप से। ये देखिए ए बी सी की बात हो रही है, यहाँ पे ए बी सी की बात हो रही है, ए बी और सी की बात हो रही है, प्लस सी। 5 घंटे में भर देते हैं, 5 घंटे में। यदि सी की गति बी से डबल हो, सी की गति जो है बी से डबल है, और लास्ट में किसकी बात कही गई है, बी की गति ए से डबल हो, बी की स्पीड जो है ए से डबल हो। यदि आप लास्ट में जो वाली बात कही गई, लास्ट वाली बातों को पकड़ा करो, पहली वाली बात को नहीं। पहली बात में इन दोनों का कंपैरिजन किया गया था, सी का बी से, और लास्ट में बी का ए से किया गया था। ऐसी कंपैरिजन में लास्ट वाले से तुलना करनी है कि बी की गति ए से डबल है
यदि ए की 1 है तो बी की कितनी हो जाएगी 2। ठीक है, क्वेश्चन ने कहा था कि ए के, ठीक है, बी की गति ए से डबल हो, और ये भी कहा था कि सी की गति बी से डबल हो। बी के ये 2 लीटर भर रहा है तो इससे डबल भरेगा सी, यानी 2 का डबल कितना हो जाएगा 4। यदि तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो कितने भरेंगे, 4 और 2 6 और 1 7। 1 घंटे में 7 लीटर पानी जाएगा, तो 5 घंटे में कितना हो जाएगा, यानी टंकी भर जाएगी पूरी। 5 सत्ते 35 लीटर की क्षमता पता पड़ गई। तो क्वेश्चन में पूछा गया ए अकेला इसे भरने में कितना समय लगेगा। ए 1 घंटे में 1 लीटर भर रहा है, ए की क्षमता 1 है, ये 2 है। ठीक है, तो 1 घंटे में 1 लीटर, तो 35 लीटर भरने में 1 का डिवाइड कर दो, यानी 35 घंटे ले लेगा। ये आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 3 है इसमें इसी टाइप से। एक पाइप किसी भरी टंकी को 40 मिनट में खाली कर सकता है। दूसरे ने कहा इसी पाइप का व्यास इस पाइप का 2 गुना है, दोनों भरी टंकी को कितनी देर में खाली कर देंगे। एक पाइप किसी भरी टंकी को 40 मिनट में भर खाली कर सकता है। ये देखिए यहाँ पे ए और बी है, ये ए है और ये बी है। ए जो है 40 मिनट में खाली कर सकता है, खाली करने वाला है मान उसके 40 मिनट। और एक दूसरे निकासी पाइप का व्यास इस पाइप का डबल है, इस पाइप का डबल है, यानी 2 मान लो इसे, तो इसका कितना है 1 है। ये निकासी पाइप ही है। ठीक है, अब ये देखिए टंकी की क्षमता निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, इनकी क्षमता का गुणा दिल से कर देते हैं। 1 का गुणा 40 से करोगे तो 40 है। अब क्वेश्चन में पूछा गया है दोनों भरी टंकी को कितनी देर में खाली कर देंगे। दोनों को एक साथ चालू कर दोगे तो टंकी में कितनी लीटर जाएंगे, 2 और 1 3 लीटर खाली करेंगे, और 40 लीटर को खाली करने में कितना टाइम ले लेंगे, -3 का डिवाइड कर दो। 3 का डिवाइड कर दोगे 3 एकम 3 बचा 1, 3 3 9 1/3 इतना मिनट। ठीक है, यानी 13 मिनट। और 1/3 को हम सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं इसको 1/3 को, तो आपको 60 से मल्टीप्लाई करना, 3 से काटोगे तो 20 सेकंड आ जाएंगे। 13 मिनट 20 सेकंड, ये आपका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले टाइप की ओर। टाइप नंबर 4 हो गया। टाइप नंबर 5, आपका टाइप नंबर 5 है। 2 नल पी तथा क्यू किसी टंकी को क्रमशः 12 मिनट तथा 15 मिनट भर सकते हैं। दोनों एक साथ खोला जाता है, किंतु 3 मिनट बाद पी को बंद कर दिया जाता है। क्यू को टंकी भरने में कितना समय और लगेगा। ये देखिए टाइप नंबर 5 में इस टाइप के क्वेश्चन है। ये पी है और ये क्यू है, ये पहला क्वेश्चन है इसमें टाइप नंबर 5 में। ये पी है और ये क्यू है। पी और क्यू ये 12 मिनट में और ये 15 मिनट में भर सकता है। ये 12 मिनट में और ये 15 मिनट में भर सकता है। दोनों नलों को एक साथ खोला जाता है, किंतु 3 मिनट बाद पी को बंद कर दिया जाता है। ये देखो एलसीएम ले लो, 12 और 15 का एलसीएम कितना आएगा, 12 और 15 का एलसीएम आएगा 60। 12 से काटेगा 12 पंजे 60 और 15 काटेगा 4 बार। ये देखिए 1 मिनट में कितने लीटर भरेंगे, 5 और 4 9। 1 मिनट में 9 लीटर बूंद भर देंगे। ये देखिए पानी भर देंगे। यहाँ पे 60 लीटर की टंकी है, बस आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है यहाँ से लेकर यहाँ तक की। यहाँ पे आपको क्या करना है, 60 लीटर की पानी की क्षमता है यहाँ से लेकर यहाँ तक। क्वेश्चन जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया था कि दोनों को एक साथ खोला जाता है, किंतु 3 मिनट बाद पी को बंद कर दिया जाता है। दोनों को एक साथ खोला जाता है, पी और क्यू को 3 मिनट बाद बंद किया जा रहा है, यानी 3 मिनट तक दोनों एक साथ चलेंगे। 3 मिनट तक अब देखना ये 3 मिनट में कितना भर देंगे पानी। ये देखिए 1 मिनट में 9 लीटर भर रहे हैं, तो 3 मिनट में कितना भर देंगे, 27 9 है 27 लीटर भर दिया। 60 लीटर की क्षमता थी टंकी में, 27 लीटर भर चुका है। तो आपको क्या करना है, 60 में से 27 घटाओगे तो आपके बचेंगे 33। अब पी को बंद कर दिया गया था, पी को तो बंद कर दिया। अब ये किसको भरना है, क्यू को भरना है। क्यू अपनी क्षमता के अनुसार भरेगा। क्यू की क्षमता कितनी है, क्यू की क्षमता है 4। 1 मिनट में 4 लीटर भर रहा, तो 33 लीटर भरने में कितना टाइम लगेगा, इसकी क्षमता का बस भाग करना है आपको। 4 का 33 में भाग कर दोगे, ठीक है, 4 अट्ठे 32 और 32 कितना बचा 1, और किससे भाग दिया था 4 से, इतना मिनट ले लेगा। 8 से 1/4 मिनट, ठीक है, 8 से 1/4 मिनट है। इस बट्टे को सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते तो 60 से मल्टीप्लाई कर दो, यही की 4 से काटता है 15 बार, यानी 8 मिनट तो सीधी सीधी मिल गई, 8 मिनट 15 सेकंड। ये आपका राइट आंसर होगा। यानी शेष भाग को क्यू भरने में 8 मिनट 15 सेकंड ले लेगा। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 2 इसी टाइप से है।
दो नल ए तथा बी एक टंकी को क्रमशः 20 मिनट तथा 1 घंटे में भर देते हैं। ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है। ये 20 मिनट की बात कर रहा है और ये 1 घंटे की बात कर रहा है। 1 घंटे में मिनट एक ही यूनिट में ले लो, ये मिनट में है तो इसे भी मिनट में ले लो। 1 घंटे का मतलब होता है 60 मिनट। 1 घंटे का मतलब होता है 60 मिनट। 20 मिनट तथा 1 घंटे में भर देते हैं। दोनों नलों को 10 मिनट के लिए खोल दिया जाता है। इसके बाद ए को बंद कर दिया जाता है। शेष भाग को भरने में बी कितना समय लेगा। इनका एलसीएम 60 ही आएगा। 60 लीटर की क्षमता होगी, पता पड़ गया। अब ये देखिए आपको करना क्या है, डिवाइड करना। सबसे पहले 20 से काटोगे 3 बार और 60 से काटोगे 1 बार। ये 10 मिनट तक खोले गए थे ए और बी को। यहाँ से लेकर यहाँ तक 60 लीटर पानी था, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब ये देखिए, और ये और क्वेश्चन में दिया था 10 मिनट। ए और बी 10 मिनट तक के लिए खोले गए थे, ए और बी। 10 मिनट में कितना भर देंगे ये। 1 मिनट में कितने भर रहे हैं, 3 और 1 4। 1 मिनट में 4 लीटर, तो 10 मिनट में 40 लीटर हो जाएगा। ठीक है, 60 लीटर में से टंकी में से 40 लीटर भर चुका है, तो कितना बचा, 20 लीटर बचा। 20 लीटर को अब ये देखिए यहाँ पे क्या है, अब ए को बंद कर दिया, अभी बी को भरना है। बी अपने हिसाब से भरेगा। बी की क्षमता 1 लीटर की है 1 मिनट में भरने की, तो 60 लीटर को भरने में इसकी क्षमता का भाग कर दो 1 का, यानी 20 मिनट लग जाएंगे। ये आपका राइट आंसर होगा। इस भाग को भरने में कितना समय भी लेगा, यानी 20 मिनट लेगा। ये आपका राइट आंसर है। आपका अगला क्वेश्चन है इसी टाइप से। 3 नल एक हौज को क्रमशः 6 मिनट 8 मिनट और 24 मिनट में भर सकते हैं। खाली हौज में तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है। सी को हौज भरने में 2 मिनट पहले बंद कर दिया जाता है। हौज भरने में कितना समय लगेगा। ये देखिए यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है। ए बी और सी आ गए यहाँ पे। ये ए आ गया और ये बी आ गया और ये सी आ गया। तो इस वाले क्वेश्चन में है 3 नल की बात हो रही थी। 3 नल एक हौज को क्रमशः 6 मिनट 8 मिनट और 24 मिनट 6 8 और 24 मिनट में भर सकते हैं। क्षमता ले लो 24 ही आएगी, क्योंकि 24 एक ऐसा नंबर है 6 भी उठा कैंसिल कर देता है। 6 चौक 24, 8 3 24 और 24 एकम 24। और क्वेश्चन में कहा गया था आपसे, क्वेश्चन में कहा गया है कि खाली हौज में तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है तथा सी को हौज भरने से 2 मिनट पहले बंद कर दिया जाता है। जैसे ही हौज भरने वाली थी तो 2 मिनट पहले ही बंद कर दिया था। आपको करना क्या है इस वाले क्वेश्चन में, यदि लास्ट में यदि कोई बंद किया जा रहा है तो लास्ट में एक्स्ट्रा काम लिखना है। सी का 2 मिनट का काम यहाँ पे लिखना है। सी का 2 मिनट का काम, 2 मिनट। सी 2 मिनट में कितना भर देगा। सी 1 मिनट में 1 लीटर भर रहा है, तो 2 मिनट में कितना भर देगा, 2 लीटर। बस इसमें प्लस कर देना लास्ट में जो छोड़ रहा है। ठीक है, 2 मिनट पहले बंद कर दिया था, तो 2 मिनट बंद नहीं करती तो कितना लीटर और भर देता, 2 एकम 2, 2 लीटर। तो कितना हो जाता, 24 और 2 26 लीटर की टंकी की क्षमता आ जाती है। ठीक है, हौज को भरने में कितना समय लगेगा। तो बस आपको करना क्या है, 4 और 3 7 और 1 ये कितने हो गए, 8 हो गए। 8 का डिवाइड देना है इसमें, 8 का डिवाइड देना है 26 में। 8 का डिवाइड दोगे यानी 2 से काट लोगे, 2 से काटोगे 4 बार और 2 से काटोगे 13 दूनी 26, 13 बार। 4 का डिवाइड 13 में दोगे, 4 3 12 कितना बचा 1, और कैसे भाग दिया था 4 से। 3 मिनट 1/4 मिनट भी है। इसे सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हो 1/4 को, तो 60 से मल्टीप्लाई कर दो, तो 4 60 को काटता 15 बार, यानी 3 मिनट 15 सेकेंड। ये आपका राइट आंसर होगा। आपका क्वेश्चन नंबर 4 है इसी टाइप से। एक हौज में ए 60 मिनट तथा बी 40 मिनट लेते हैं भरने में। ए ले रहा 60 मिनट और बी ले रहा 40 मिनट। हौज की क्षमता निकालनी है। 60 और 40 का एलसीएम आएगा 120। 60 120 को काटेगा 2 बार और 40 से काटेगा 3 बार। तो क्वेश्चन में कहा गया है आधा समय बी काम करे और आधा समय ए और बी दोनों मिलकर काम करे, तो हौज को भरने में कितना समय लगेगा। ये देखिए मैंने एक कॉन्सेप्ट बताया था 40 120 है। ये देखिए आधा समय बी काम करे, बी माना आधा समय, यहाँ पे लिख लेना माना आधा समय। एग्जाम में नहीं लिखना, मैं समझाने के लिए करा रहा हूँ। आधा समय बराबर के टी। आधा समय टी हो रहा है तो पूरा समय कितना हो जाएगा, पूरा समय क्या हो जाएगा 2t हो जाएगा, यानी डबल कर देते हैं। आधा यानी टी है तो पूरा कितना हो जाएगा 2t हो जाएगा। तो समय इंटू टाइम, ठीक है, समय इंटू क्षमता से गुणा कर देते हैं तो ये पता पड़ जाएगा कितना लीटर भर रहा है।
समय कितना है, आधा समय टी, और बी की क्षमता कितनी है 3, तो कितना हो जाएगा 3t भर दिया इसने आधा समय इसने भरा था बी ने, और आधा समय ए प्लस बी दोनों ने मिलकर भरा था, और टाइम ले रहा था आधा समय, यानी आधा समय हमने क्या माना टी, और इनकी दोनों की क्षमता कितनी हो जाएगी 3 और 2 5, हो जाएंगी 5t। तो टंकी पूरी भर गई थी, आधे समय इसने भरा था काम, आधे समय इसने भरा था, टंकी पूरी भर गई थी। पूरी भरने में कितने हो गए, कितने लीटर के, 3t और 5t कितने हो गए, 8t हो गए। 8t जो है 120 को रिप्रेजेंट कर रहा है, 8t जो है 120 को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो 8 की वैल्यू 8 से इसे काटोगे, 8 से इसे काटोगे, 8 8 एकम 8 बचे 4, 8 पंजे 40, यानी 15 आ जाएंगे, यानी 15 मिनट। ठीक है, 15 मिनट। और पूरा समय आधा टाइम, ये टी क्या है, आधा टाइम है, आधा टाइम कितना है, 15 मिनट आएंगे। तो पूरा टाइम हुआ, पूरा समय जानना चाहता है इस क्वेश्चन में, पूरा टाइम को भरने में कितना समय लगेगा, तो 2t की वैल्यू जानना चाहता है, यानी 15 का डबल कर दोगे, 2 गुना 15, तो कितना आ जाएगा आपका 30 मिनट आ जाएगा। ये आपका राइट आंसर है। आपका अगला क्वेश्चन है, आपका अगला टाइप है टाइप नंबर 6। टाइप नंबर 6, टाइप नंबर 5 से एक और क्वेश्चन कर लीजिए। एक और क्वेश्चन है इस टाइप नंबर 5 में। ठीक है, 4 क्वेश्चन हो गए थे, 5वां क्वेश्चन और कर लीजिए। इसमें एक और क्वेश्चन दिया है, एक पाइप एक टंकी को 15 मिनट में भर सकता है, दूसरा पाइप इसे 10 मिनट में भर सकता है, तीसरा पाइप इसे भरी टंकी को 5 मिनट में खाली कर सकता है। ये देखिए, ए है, बी है, और ये माइनस सी है, ये खाली करने वाला है। ये 15 मिनट ले रहा है और ये 10 मिनट ले रहा है, और ये से 5 मिनट में खाली कर रहा है, 5 मिनट में। तो एलसीएम आ जाएगा 30 से, एलसीएम मिल जाएगा, क्योंकि 30 एक ऐसा नंबर है, ये सभी कैंसिल कर देते हैं। 15 इसे काटेगा 2 बार, और 10 काटेगा 3 बार, और 5 काटेगा 5 एक 30, यानी -6। अब ये देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, ये देखिए आपकी टंकी है पूरी 30 लीटर की, ये 30 लीटर की टंकी है आपकी, एक नल है ए और एक नल है बी, और यहाँ पे एक नल है सी खाली करने वाला। तो एक तीसरा भरी टंकी को 5 मिनट में खाली कर सकता है। प्रारंभ में 4 मिनट तक 2 पाइप खोल दिए गए, 4 मिनट तक खोल दिए गए, ये दोनों खोल दिए गए। 4 मिनट में कितना भर देंगे पानी, 1 मिनट में भरा 3 और 2 5, 1 मिनट में 5 भर रहे हैं, 1 मिनट में 5 भर रहे हैं, तो 4 मिनट में 20 लीटर भर देंगे, 20 लीटर भर देंगे। ठीक है, अब 20 लीटर भर दिया। अब सी को जैसे सी को खोल दिया जाएगा, तो ये देखिए आपको क्लियर दिखाई दे रहा है, सी को खोल दोगे, 3 और 2 कितने हो रहे हैं 5, सी को खोल दिया तो पानी टंकी में जाएगा या खाली होगी एक्स्ट्रा। ये देखिए 3 और 2 हो रहे हैं 5, ये तो भरेंगे 5, और खाली ये ज्यादा कर रहा है, सी जो है ज्यादा खाली कर रहा है, यानी 6 लीटर खाली कर रहा है, मतलब भरे हुए पानी को खाली कर रहा है। भरे पानी कितना भर गया, 20 लीटर भर गया है। और सी क्या कर रहा है, अब सी की चलने के कारण तीनों तो 5, 5 में से 6 घटाओगे तो 1, यानी 1 उल्टा खाली हो रहा है, यहाँ पे भर रहा नहीं है, यहाँ पे उल्टा खाली कर रहा है ये से। तो 1 लीटर खाली कर रहा है ये 1 घंटे में। अब टंकी में 20 लीटर आ चुका है, सी के चलने के कारण टंकी ऊपर तक पानी नहीं जाएगा। क्योंकि पानी ऊपर तक क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि ये इसे भरने नहीं दे रहा आगे, और खाली करेगा, क्योंकि ये दोनों 5 लीटर भर रहे हैं, तो ये 6 लीटर खाली कर रहा है। तो कितना एक्स्ट्रा कर रहा है, 1 लीटर खाली कर रहा है। तो इस भरी हुई टंकी को, यानी टंकी में 20 लीटर पानी आया है, इसे खाली होने में कितना टाइम लगेगा, 1 का डिवाइड कर दोगे तो आ जाएगा 20 मिनट। ये आपका राइट आंसर होगा, 20 मिनट लग जाएंगे खाली करने में। ठीक है, यहाँ पे ये मत देखना, 30 को मत देखना, 30 का देखने का कारण ये है कि 20 लीटर पानी आ चुका है। अब ये उसके बाद ये चालू किया 4 मिनट बाद, तो टंकी में पानी ऊपर नहीं जाएगा, उसका फ्लो ऊपर नहीं होगा, क्योंकि इसकी स्पीड ज्यादा, क्योंकि ये 5 लीटर भर रहा है तो ये 6 लीटर खाली कर रहा है, यानी 1 लीटर और एक्स्ट्रा खाली होता चला जाएगा, टंकी खाली होती चली जाएगी एक एक करके। तो ये 20 लीटर और ये बचा हुआ 20 लीटर को खाली करने में, भरी टंकी में 20 लीटर आया था, 20 लीटर खाली करने में 20 मिनट लग जाएंगे। ये आपका टाइप कंप्लीट होगा। टाइप नंबर 6 पे चलते हैं। टाइप नंबर 6, ए हौज को 20 मिनट में भर सकता है, जबकि बी इसमें 5 लीटर प्रति सेकंड की दर से पानी निकाल सकता है। ये देखिए टाइप नंबर आपका 6 है। ए हौज को 20 मिनट में भर सकता है, ए और ये बी खाली करने वाली बात आ रही है।
20 मिनट में भर सकता है। और बी इसमें 5 लीटर प्रति सेकंड की दर से पानी निकाल सकता है। जो बी है इसकी रियल वैल्यू आ गई 5 लीटर प्रति सेकंड, 5 लीटर प्रति सेकंड। अभी तक किसी सवाल में अभी लीटर नहीं आया था, इसमें लीटर वैल्यू आ गई। ठीक है, हम लीटर मान देते हैं, इसकी एफिशिएंसी भी लीटर मान देते हैं, लेकिन अभी तक लीटर नहीं आता था, अब लीटर आ गई। ये रियल वैल्यू है, लीटर जिसमें आएगा वो आपकी रियल वैल्यू होगी। ठीक है, आपके क्वेश्चन में पूछा गया है पूर्णतः खाली हौज में दोनों नल एक साथ खोल दिए जाने पर 100 मिनट में हौज भर जाता है। पूरी तरीके से दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है, तो यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाता है तो 100 मिनट लग जाते हैं यहाँ पे, दोनों को एक साथ खोलने के कारण। हौज की क्षमता कितनी है, हौज की क्षमता जानना चाहता है वो। तो ये देखिए आपको करना क्या है, हौज की क्षमता कितनी है, 20 और 100, 20 और 100 का एलसीएम कितना आएगा, 100 ही आएगा। यहाँ पे लीटर मत मानना, ये मान लेते हैं, मानी हुई चीज लीटर में नहीं, लीटर तो अब रियल वैल्यू आ गई है उसकी। यहाँ पे ये देखिए 20 ऐसे कितने और काटेगा, 20 पंजे 100, 5 और काटेगा, और 100 ऐसे कितने और काटेगा, एक। ठीक है, 100 एकम 100 यानी एक और काटेगा। एक की वैल्यू कितनी आई थी, 5, 5 में से कितना घटाएं कि एक बचे, तो आपको 5 में से 4 घटाना पड़ेगा। तो बी की पता पड़ गई, बी की वैल्यू कितनी है, 4 है। बी की वैल्यू कितनी है आपकी, रियल वैल्यू 4 है। और ये किसमें, मिनट में है, ये मिनट में वैल्यू है, ये पूरा फंडामेंटल मिनट में दे रखा है, मिनट में है। अब ये देखिए आपको करना क्या है, अब बी की वैल्यू किसमें दे रखी है, लीटर प्रति सेकंड में दे रखी है यहाँ पे। अब आपको करना क्या है, ये रियल वैल्यू है, अब आपको इतना सा करना है बस, इससे रियल वैल्यू पे इसका डिवाइड करना है बी का, याद रख लेना। रियल वैल्यू में इसकी यूनिट को खोज के डिवाइड करते हैं। ये मिनट में थी और वो किसमें थी, पर सेकंड में, पर सेकंड में थी। ठीक है, पर सेकंड को मिनट में चेंज करने के लिए आप 60 से मल्टीप्लाई करोगे, यानी 1/60 से मल्टीप्लाई करोगे तो 60 ऊपर चला जाएगा, यानी 60 से आपको मल्टीप्लाई करना है। और जरूरत कितने की है, इस क्षमता की, क्षमता कितनी है, 100 लीटर की, और जरूरत का हमेशा गुणा करते हैं। आप इसे कैंसिल कर दोगे, 4 से काटोगे, 4 से 25 बार कट जाता है। ठीक है, 4 से 100 काटोगे 25 बार, या ये 100 को मत काटो, 4 से 60 को काट लो 15 बार, 15 पंजे हो जाएंगे 75। ये 75 में 100 का 100 का गुणा करोगे तो 7500 आ जाएगा, 7500 लीटर ये इसकी क्षमता है। ये आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल सेम है, बस आपको कुछ नहीं करना है, जो लीटर दे रखा है बी वो रियल वैल्यू है, बी की जो लीटर दे रखा है ना रियल वैल्यू है, इस बी का यूनिट ढूंढ के इसमें डिवाइड लगाना है। ठीक है, और ये सेकंड में दे रखी थी इसलिए मैंने 60 का मल्टीप्लाई कर दिया। क्षमता की वैल्यू जानना चाहता है, क्षमता है टंकी की हमने मान ली थी 100, जिसकी जरूरत होती है उसका गुणा करते हैं, जरूरत क्षमता की है इसलिए मैंने गुणा कर दिया 100 का। बस इसे मैंने सॉल्व कर लिया, 4 से 60 को काटा 15 बार, 15 पंजे 75, 75 गुणा 100 से किया तो 7500 लीटर की क्षमता है। सेम टू सेम क्वेश्चन ये वाला है, सेम टू सेम क्वेश्चन आपका अगला है। एक छेद भरी टंकी को 8 घंटे में खाली कर सकता है। यही भरी टंकी में 6 लीटर प्रति मिनट की दर से टंकी में भरने वाला नल खोलने पर 12 मिनट में टंकी खाली हो जाती है। टंकी की धारिता कितनी है। क्वेश्चन नंबर ये फर्स्ट में ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड में ये वाला, एक छेद भरी टंकी को 8 घंटे में खाली कर सकता है। इसे ये मान लेते हैं ये खाली करने वाला है 8 घंटे में। भरी टंकी में 6 लीटर प्रति मिनट की दर से टंकी को भरने वाला पाइप, भरने वाला यानी इसे बी मान लेते हैं। बोल रहा है ये बी की रियल वैल्यू दे रखी है, यहाँ पे बी की रियल वैल्यू है आपकी 6 लीटर प्रति मिनट, 6 लीटर, और प्रति मिनट में वैल्यू दे रखी है, प्रति मिनट में। और यहाँ पे जो आंसर आ रहा है ये घंटे में दे रखा है, तो यहाँ पे भी मिनट को घंटे में चेंज करने के लिए 1/60 से मल्टीप्लाई करते हैं, इसलिए 1/60 का मल्टीप्लाई जैसे यहाँ पे किया था यहाँ पे भी करना पड़ेगा, 60 का मल्टीप्लाई ऊपर करना है आपको। बस आपको करना क्या है, बी की यूनिट ढूंढ के इसमें डिवाइड लगाना, बस खाली बी की यूनिट यहाँ से ढूंढते हैं। ये देखिए क्या है, भारी टंकी को 6 लीटर प्रति मिनट की दर से टंकी को भरने वाला नल खोलने पर टंकी 12 मिनट में खाली हो जाती है। अब बी के साथ ए तो है, 12 मिनट लग रहा है खाली होने में, 12 घंटे लगते हैं, 12 घंटे लगते हैं। टंकी की धारिता कितनी है, क्षमता जानना चाहता है। 8 और 12 का एलसीएम 24 होता है, तो काटोगे 8 3 24
और 12 12 दूनी 24। ए की वैल्यू कितनी आ गई -3। कितने में से मैं 3 घटाऊं, जो 2 बचे। कितने में से मैं 3 घटाऊं, 2 बचे। आपको 5 में से 3 घटाना पड़ेगा। 5 में से 3 घटाओगे जभी तो 2 बचेगा। ठीक है, तो 5 में से 3 घटाओगे 2 बचेगा। तो बी की वैल्यू कितनी आ गई 5 आ गई। बस बी की वैल्यू का इसमें डिवाइड करना है 5। ठीक है, और मिनट को मैंने घंटे में चेंज कर लिया था, इसे हटा दिया, घंटे में चेंज कर लिया। 1/60 से 60 ऊपर चला गया। और आपको करना क्या, 24 का मल्टीप्लाई करना है। अब आपको क्या करना है, 5 से 12 काटना है, 12 पंजे 60। 24 गुणा 12 गुणा 6 करना है। ये देखिए आप करोगे, और 12 का गुणा इससे करोगे, 6 गुणा 12 का करोगे, 12 12 चौक 48, 4 12 दूनी 36, 36 और 4 होते हैं 40, और 6 का गुणा कर दोगे, 6 8 48, 6 चौक 24, 2448 लीटर। ये आपका राइट आंसर आ जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है, आपका तीसरा क्वेश्चन है। बारह बाल्टी पानी से एक टंकी पूरी भरी जाती है। 12 बाल्टी पानी से एक टंकी पूरी भर जाती है, जबकि प्रत्येक बाल्टी की धारिता 13.5 लीटर है। 9 लीटर वाली धारिता वाली कितनी बाल्टियों की ये भर देगा। तो ये देखिए 12 बाल्टी से, ये देखिए यहाँ पे ये 12 बाल्टी है, और प्रत्येक बाल्टी की क्षमता 13.5 है, यानी प्रत्येक यानी एक बाल्टी की क्षमता 13.5 लीटर। और 9 की जानना चाहता है, 9 की वैल्यू कितनी आएगी। 9 लीटर वाली धारिता वाली कितनी बाल्टियों की जरूरत पड़ेगी। 9 लीटर वाली धारिता वाली, यानी 9 लीटर की जानना चाहता है, 9 लीटर की कितनी बाल्टी। बस आपको क्या करना है, इनका मल्टीप्लाई इससे करना है। 12 पंजे 60, आंसर लगी 6, और 12 दूनी 12 36, 36 और 6 42, कैरी 4, और 12 कम 12, 12 और 4 16, 162 आ गया। ठीक है, अब आपको क्या करना है, 9 का डिवाइड करना है इजी तरीके से। 9 का भाग कर दो, आंसर आ जाएगा आपका 9 एकम 9 बचे 7, 9 8 72, 18 बाल्टी की जरूरत पड़ेगी। आपका राइट आंसर है। आपका अगला क्वेश्चन है, आपका अगला क्वेश्चन है, दो नल ए और बी पानी की एक खाली टंकी को क्रमशः 20 मिनट तथा 24 मिनट में भर सकते हैं, तथा एक तीसरा नल सी 3 गैलन प्रति मिनट की दर से पानी खाली करता है। यदि एबीसी तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को भरने 15 मिनट लगते हैं। टंकी की धारिता कितनी है। टंकी को 15 मिनट लगते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर है अगला, क्वेश्चन नंबर 3 ले रहे हैं यहाँ पे। ये 3 हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 ले लो। दो नल ए और बी पानी की एक खाली टंकी को क्रमशः 20 मिनट और 24 मिनट में भर सकते हैं। ये ए है और ये बी है। ये 20 मिनट की बात कर रहा है और ये 24 मिनट की बात कर रहा है। मिनट में वैल्यू दे रखी है आपको। तथा एक निकासी नल सी 3 गैलन प्रति मिनट की दर से खाली टंकी को, ये देखिए सी की वैल्यू दे रखी है 3 गैलन प्रति मिनट, 3 गैलन प्रति मिनट। और एबीसी तीनों को एक साथ खोल दिया जाता है तो टंकी को भरने 15 मिनट लगते हैं। अब यहाँ पे एबीसी तीनों को एक साथ खोल दिया जाता है। एक और यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ए प्लस बी और माइनस सी, तो 15 मिनट लगते हैं टंकी को भरने में। अब मुझे क्या करना, 20 24 और 15 का एलसीएम लेना है। टंकी की धारिता कितनी है, क्वेश्चन में ये जानना चाहता है। ये देखिए यहाँ पे मिनट में वैल्यू दे रखी है और यहाँ पे भी मिनट में वैल्यू दे रखी है। यहाँ पे कोई गुणा नहीं करना, जैसे मैं यहाँ पे गुणा करता था 60 का, कोई गुणा नहीं करना। मल्टीप्लाई जब भी करते हैं जब वैल्यू अलग अलग दे रखी हो, घंटे में और सेकंड में दे रखी हो या घंटे मिनट में दे रखी हो जब। ये देखिए आपको 20 24 और 15 का एलसीएम लेना है। जैसे कि हमें पता है, ये देखो मैं एलसीएम लेने की ट्रिक है मेरी, 20 और 15 का एलसीएम लूंगा तो 20 और 15 का एलसीएम 60 होता है। इन दोनों का एलसीएम तो मुझे पता पड़ेगा 60 हो गया। 60 और 24 का एलसीएम लेना है मुझे, क्योंकि 20 और 15 का एलसीएम कितना होता है 60। मैंने इन दोनों की जगह 60 रख दिया। 24 का एलसीएम लेना है। अब मुझे एक ऐसे नंबर से कैंसिल करना है जो इन दोनों को काट दे। 12 काटता है, 12 दूनी 24 और 12 पंजे 60। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसका यहाँ पे कर लो या इसका यहाँ पे कर लो। 60 दूनी 120,
ये 24 पंजे भी 120 होंगे, ठीक है। तो 120 की क्षमता है। अब 120 का 20 से डिवाइड कर दूंगा, 0 से 0 ये काटेगा 6 बार। 24 का डिवाइड करूंगा तो 24 इसे काटता 5 बार, क्योंकि 24 पंजे 120 हुए थे, 5 बार, ठीक है। और 15 से 15 अट्ठे 120, यानी इसे काटता है 8 बार। ए की वैल्यू पता पड़ गई मुझे 6 है, बी की वैल्यू पता पड़ गई 5 है। 6 और 5 कितने हो गए 11। 11 में से मैं कितना घटाऊं 8 बचे। 11 में से मैं कितना घटाऊं 8 बचे, तो 11 में से मुझे 3 घटाना पड़ेगा। 11 में से मैं 3 घटाऊंगा तभी तो 8 बचेगा, ठीक है। तो सी की पता पड़ गई, सी की वैल्यू कितनी आ गई है 3। 3 में 3 का डिवाइड करना है, जरूरत कितने की 120 की, जरूरत का मल्टीप्लाई कर दो 120, तो 3 से 3 कट गए यानी 120 गैलन। ये आपका राइट आंसर आ जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। टाइप नंबर 6 हो गया, टाइप नंबर 7 की ओर चलते हैं। टाइप नंबर 7, टाइप नंबर 7 से किस टाइप के क्वेश्चन है किस टाइप के नहीं ये देखते हैं। टाइप नंबर 7, दो नल ए और बी एक टंकी को क्रमशः 6 मिनट और 7 मिनट में भर सकते हैं। ए ने आरंभ करते हुए प्रत्येक नल को बारी बारी 1 मिनट के लिए खोला जाता है। टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। यहाँ पे क्वेश्चन बारी बारी वाले हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर है इसका पहला, ए 6 मिनट और बी 7 मिनट। ए ले रहा है 6 मिनट में और बी भर रहा है 7 मिनट में। ये बारी बारी वाले क्वेश्चन बोलते हैं, इसे बारी बारी वाले, बारी बारी, एक के बाद एक। ये दो नल ए था तभी एक टंकी को क्रमशः 6 मिनट और 7 मिनट में भर सकते हैं। ए से आरंभ करते हुए प्रत्येक नल को बारी बारी 1 मिनट के लिए खोला जाता है। टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। तो बारी बारी इनका एल्सियम ले लोगे 7 सिंह 42 आ गया, 42 की क्षमता है। ये देखो स्टार्टिंग कर रहे हैं ए से, ये देखो 6 से कितनी बार काटेगा 7 बार काटेगा, 6 7 42, और 7 कितनी बार काटेगा 6 बार काटेगा, ठीक है। अब ये देखिए दोनों को एक साथ भर दोगे, 1 मिनट के लिए खोला जाता है, 1 मिनट के लिए इसके लिए और 1 मिनट के इसके लिए। 6 और 7 कितने हो गए 6 और 7 13, 13 लीटर बूंद, ठीक है। 13 लीटर पानी आ गया, 13 लीटर पानी यानी 2 मिनट में। कारण 1 मिनट ए और प्लस 1 मिनट बी। बारी बारी वाले क्वेश्चन है, क्योंकि 1 मिनट ए ने भरा, 7 मिनट ए को बंद कर दिया, फिर उसके अगले मिनट बी ने भरा, ठीक है, यानी 2 मिनट लग गए 13, ठीक है, 13 बनने में। अब आपको क्या करना है, अब 13 का मल्टीप्लाई ऐसा करना है कि 42 तक पहुंच जाए। 13 या 39, ओवर नहीं करना है, ठीक है। 13 या 39, यहाँ पे 3 का मल्टीप्लाई किया तो 3 का मल्टीप्लाई यहाँ पे भी करना पड़ेगा, ठीक है। 13 या 39, 39 लीटर को भरने में कितना टाइम लगा, 3 दूनी 6 मिनट लग गए। अब ये देखिए बी पे लास्ट हो जाता है, यहाँ पे ए ने भरा बी पे लास्ट हो गया। अब किसको भरना है, ए को भरना है। अब ए कितना बढ़ता है, अब ए 1 मिनट में 7 लीटर बढ़ता है। अब बचा कितना 39, 42 में से 39 घटाओगे तो 3 लीटर बचा, ठीक है, क्योंकि 39 लीटर तो भर चुका है। ए बी ने फिर ए बी ने, यानी 3 मिनट तक ए बी, ठीक है। 3 बार 3 टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब आपको करना क्या है बारी बारी वाले क्वेश्चन में। अब ये देखिए ये ए को भरना है, ये अपनी क्षमता के अनुसार भरता है। ये देखिए ए को भरना 3 लीटर भरना, 3 लीटर भरने के लिए ए भरेगा ये 3 लीटर, क्योंकि अब एक ही बारी है। याद रख लेना ऐसे वाले क्वेश्चन में बस यहाँ से मल्टीप्लाई कर देते हैं डायरेक्ट, बस स्टार्टिंग फिर ऐसे ही करनी होती है। ये अपनी क्षमता के अनुसार भरेगा। 3 लीटर को भरने के लिए कितना टाइम लेता है, ए की क्षमता कितनी है, ए की क्षमता है 7, ठीक है, इतने मिनट में भर देगा। तो टोटल कितना हो गया, टोटल हो गया 39 और 3 42 लीटर हो गए, जो कि 42 लीटर का रिक्वायरमेंट था। इनको जोड़ दोगे 6 से ही 3/7 मिनट, इतना टाइम ले लेगा ये आपका राइट आंसर है, 6 से ही 3/7 मिनट। आपका अगला क्वेश्चन भी सेम इसी टाइप से है, बारी बारी वाला क्वेश्चन है ये। 3 नल ए बी सी एक टंकी को क्रमशः 12, 15 और 20 घंटे में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 इसी में से लिया गया है। ए बी सी है, ए बी और सी, 12, 15 और 20 घंटे, 12 घंटे, 15 घंटे और 20 घंटे। अब आपको करना क्या है, यदि ए सदैव खुला रहे तथा बी और सी को 1-1 घंटे की बारी बारी खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। तो एलसीएम लेना, 12, 15 और 20 का एलसीएम आएगा 60, और 12 से काटेगा 5 बार और 15 से काटेगा 4 बार
और बी सी से काटेगा 3 बार। ए हमेशा खुला रहना है। ए के साथ जब बी काम करेगा 1 घंटे के लिए, 1 घंटे के लिए, तो ए और बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4 और 5 9 लीटर पानी भर देंगे ये, ठीक है। और जब ए के साथ सी काम करेगा 1 घंटे के लिए, क्योंकि बारी बारी से ए के साथ कभी बी, ए के साथ कभी सी, ए के साथ सी काम करेगा, तो ए के साथ सी यानी 5 और 3 कितने हो जाएंगे 8। ए की वैल्यू 5 है और सी की वैल्यू कितनी है 3। 5 और 3 कितने हो जाएंगे 8 लीटर। ये 8 लीटर भरेंगे। और ये देखिए यहाँ पे हो गए 2 घंटे, 1 और 1 2 घंटे। 2 घंटे में कितने लीटर आ रहा है, 8 और 9 कितने हो गए 17 लीटर पानी आ गया, ठीक है। आपको कितना लीटर भरना है, आपको भरना है 60 लीटर भरना है। 60 लीटर की क्षमता आई है। 17 चौक 68 ज्यादा हो गया, 17 3 51, यहां पे भी 3 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 51 लीटर भरने के लिए कितना टाइम लग गया, 6 घंटे लगे। 3 दूनी 6 घंटे। अब ये देखिए 51 लीटर में से आपको कितना बचा, 9 लीटर पानी बचा। 9 लीटर को अब किसको भरना है, ए को बी के साथ भरना है। अब ए बी के साथ कितना भर रहा है, 5 4 9 लीटर ही भर रहा है। 9 लीटर भरने में कितना टाइम ले रहा है, 1 घंटा ले रहा है, क्योंकि 1 घंटे में 5 4 9 लीटर ही भरना था, 9 लीटर ही भर रहा है, ये 1 घंटा ले रहा है। तो यहाँ पे कितना हो गया, 51 और 9 60 लीटर हो गए, और बराबर के कितने घंटे हो गए, 7 घंटे। ये आपका राइट आंसर है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। यदि बहुत ही बेकार लगी हो तो डिसलाइक जरूर करना। यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज